अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको बताएंगे कि मोबाइल का चार्जिंग जैक कैसे चेंज किया जाता है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जो भी हमारी नई वीडियो आए वो आप तक बआसानी पहुँच सके। चलते हैं वीडियो की तरफ। ये है, आज हमारे पास मौजूद है आईटेल का मोबाइल। इसका चार्जिंग जैक ख़राब है। ये आप देख लें, इसको चार्जिंग नहीं लग रहा। मोबाइल खोलने से चार्जिंग जैक चेंज करने के दौरान मोबाइल का डिस्प्ले चेक कर लें कि मोबाइल ओके है या नहीं। ये आप देख सकते हैं, मोबाइल ठीक है। इसकी बैटरी लो है क्योंकि इसका चार्जिंग जैक ख़राब था, इसलिए। मोबाइल, सबसे पहले मोबाइल खोलेंगे हम। ये आप देख सकते हैं, इसके पेच वगैरह सबसे पहले खोले जाते हैं जी। ये सब पेज इसके खुल चुके हैं। पेज एक साइड पे रख देते हैं। फिर हम मोबाइल खोलते हैं। ये आप देख सकते हैं, और ये जैक चेंज करने के दौरान ये मोबाइल के बटनों की चिट उतारनी सही चाहिए सबसे पहले, क्योंकि हीट गन जब इस चलाई जाती है तो ये ख़राब हो जाती है, जल जाती है। इसको एक साइड पे रख देते हैं। मोबाइल खोल लेते हैं हम। ये हम मोबाइल खोल रहे हैं जी। आराम से मोबाइल खोलें। ये आप देख सकते हैं, इसका चार्जिंग अब जैक चेंज करते हैं हम। ये आप देख सकते हैं, हीट गन सबसे पहले चलाएं। हीट गन चलाएंगे। ये आप देख सकते हैं जी। फिर हम एक यूज़र लेंगे और इसके ऊपर थोड़ी सी पेस्ट लगा देंगे। हीट गन को हिलाते रहना चाहिए क्योंकि इसका बोर्ड सड़ ना जाए। ये आप देख सकते हैं, पेस्ट लगा दी है जी हमने। अब ये 1 मिनट के अंदर बेस इसकी खुद ब खुद उतर जाएगी। ये देख सकते हैं आप। आराम से हम इसे उठा लेंगे। लाते रहना चाहिए क्योंकि इसका बोर्ड ख़राब भी हो सकता है, इसलिए। हीट गन को, ये देखें, बेस उतर चुकी है जी। अब हम इसकी नई बेस लगाते हैं। सबसे पहले इसे साफ़ कर लेना चाहिए। ये आप देख सकते हैं, हम पहले वाली जहाँ बेस लगी उसे साफ़ कर लेते हैं और इसके ऊपर न्यू सोल्डर वायर लगा देते हैं। इसे ब्रश से साफ़ कर लें जी, सीटीसी के साथ। ठीक हो गया। अब इस पर थोड़ी थोड़ी सोल्डरिंग वायर लगा देते हैं ताकि बेस मजबूत लगे। अब हम न्यू बेस लगाएंगे इसकी। इसके बेसों के भी नाम होते हैं। 8600 E4 की बेस, इन बेसों के भी नाम होते हैं यूनिवर्सल बेस,
आप देख सकते हैं। सबसे पहले इसके जो पॉइंट हैं आप देख सकते हैं, इन्हें सोल्डरिंग वायर के साथ लगा लें इनके ऊपर, और दरमियान में सोल्डरिंग वायर थोड़ी सी लगा दें। ठीक है, फिर इसे हीट गन चलाएं। हीट गन चलाने के बाद इसके बोर्ड के नीचे से हिलाएं ताकि ये गर्म हो और बेस आसानी से लग जाए। ये आप देख सकते हैं। और बेस को आराम से इसके ऊपर रख दीजिए। पहले इसे अच्छी तरह गर्म हो लेने दें। ये आप ये देख सकते हैं, बेस खुद ब खुद अपने पॉइंटों के अंदर चली जाएगी जैसे ही गर्म होंगे। ये आप देख सकते हैं। इसको 30 सेकंड के लिए पकड़ कर बैठ जाएं ताकि अच्छी तरह लग जाए। ये आप देख सकते हैं, 5 से 10 सेकंड बहुत है इसके लिए। ढक्कन बंद कर दें जी, और अब इसे अच्छी तरह लगा लें ताकि दोबारा ये बेस कभी ख़राब ना हो जल्दी। इसको पक्की कर देते हैं। साइडों पर इसके कली लगा दें सोल्डरिंग वायर। ये आप देख सकते हैं जी, इसके पॉइंटों पर भी। ये आप देख सकते हैं, मैंने इसके पॉइंटों पर भी सोल्डरिंग वायर लगा दी है। अब इसे हम चार्जिंग में लगाकर चेक करते हैं जी कि हमारी बेस ओके हो गई या नहीं। ये आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं जी, ओके हो गया हमारा चार्जिंग जैक। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वस्सलाम।